इसमें भी जो है फूल है, देखो ये देख। और इधर भी दिखाते हैं गाइस, ये जो चल रहा है इसी से देख सकते हो गाइस कि ये हम लोग का गैस है जो कैसा हो गया, बहुत साल पुराना वाला जो गैस है, देखो पूरा कैसा हो गया है गाइस, देखो। और इधर भी जो देख सकते हो, इधर का पूरा कैसा हो गया, पूरा जंग पकड़ा। और इस साइड भी जो इसका देख सकते हो, इसमें जो कचरा मन भी ऐसे रहता है, तभी जो देखो भाई इसकी पूरा इसको जो साफ सफाई पहले करते हैं था, कुछ इस टाइप से इसको निकालते हैं था। तो इसको भी जो निकाल दिए हैं, देखो कुछ इस टाइप से कि इसको यहाँ पे जो कचरा मन फंसा था इसको जो निकालेंगे कुछ इस टाइप से। और इसमें भी जो देखो, यदि यहाँ पे जो है यहाँ का भी देख सकते हो जो गाइस, यदि यहाँ का भी जो निकाल दिए है छोटा वाला, पूरा कैसा हो गया है। देखो भाई का भी इसमें इसको जो नहीं खोलेंगे इसको, ये वाला मन सही है, इसको मन साफ करते हैं। और इधर का भी जो साफ कर देते हैं गाइस, देखो पूरा कैसा हो गया है, इसको भी पूरा। अरे मन तो इसको भी चेक करे सही है, यहाँ का भी जो देखो। देखो गाइस कुछ इस टाइप से जो है इसका जो, ये भी सही रहना चाहिए, देखो लीक नहीं होना चाहिए, या वो भी दिखाई रहता हूँ, देखो ऐसा मतलब ये बंद है और ये जो है चालू, देखो। अरे ये भी जो सही रहना चाहिए ये वाला, देखो भाई जो ये काला काला जो है इसको पहले निकालते हैं का, फिर उसके बाद दिखाएंगे। देखो भाई पूरा साफ सफाई हो रहा है, देखो पूरा कैसा जंग खाया था। पूरा नया बन रहा है। देखो भाई इसको जो हम लोग इसका यहाँ का कचरा मन को जो साफ कर दिए हैं, और यहाँ का भी पूरा धो धा के पूरा निकाल दिए हैं, और यहाँ का भी और इधर का भी देख सकते हो, इसका भी जो पूरा साफ सफाई कर दिए हैं, उसके कारण जो। और यहाँ पे भी जो साफ सफाई जो कर दिए हैं गाइस, रिपेयरिंग देख सकते हो। अब इसको पहले पीट पाट करते हैं था। और इधर का भी जो देख सकते हो, पहले यहाँ पे लगाना है, फिर उसके बाद में यहाँ पे कोई भी फेक नहीं दिखा रहे हैं, कुछ इस टाइप से लगाना है। आपको मैं दिखा रहा हूँ जो बना के, देखो ऐसा लगाना है। और इधर का भी जो है कुछ इस टाइप से ऐसा, देखो गाइस इसका जो नट बना है यहाँ पे जो लगा देते हैं। और एक ठन देखो गाइस, और एक ठन जो नट है ये वाला यहाँ का, अब देखो गाइस ये बन के तैयार है। यार इधर भी देखो गाइस कि जो यहाँ पे ऐसा बंद है और ये चालू जो है ये वाला, देखो ऐसा करने जो चालू है और ये वाला जो बंद है गाइस, देखो ये पहले दिखाई रहता हूँ, ये दे वाला, फिर इसको जो बंद
बंद करके, अरे चालू है देखो, बंद करके इसको फिट करना है यहाँ पे जो गाइस, देखो कुछ इस टाइप से बंद करके, देखो गाइस फिट हो गया। अब इसको जो चालू कर दो, हो गया गाइस। देखो गाइस ये वाला जो लग गया, और इसमें भी ये वाला लग गया देखो। फिर उसके बाद ये वाला जो लग गया गाइस, और यहाँ का ये वाला जो ये लग गया। और उसके बाद जो इसको टेस्ट करके भी दिखा रहे हैं, देखो कुछ इस टाइप से, देखो गाइस सब पावरफुल हो गाइस, पावरफुल जो जल रहा है देखो। उतना समय इतना नहीं जल रहा था गाइस, देखो पूरा बना रिपेयरिंग जो कर दिए हैं देखो। और यहाँ से भी जो कर दिए हैं गाइस, देखो गाइस जो इसको जो जमा जोमी को जो पीपा मन के मदद से जो इसको ऊपर में रख दिए हैं। अब देखो गाइस एक गैस है जो अरे इसमें रख दिए हैं, देखो गाइस। प्लीज़ हम लोग का एक्सपेरिमेंट वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइए गाइस। प्लीज़ अच्छा लगे तो एक सब्सक्राइब और लाइक कर दीजिए। मिलते हैं अगले एक्सपेरिमेंट वीडियो में, लाते रहेंगे हम लोग।